हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मैं लता टेरेस गार्डन से। और मेरे टेरेस गार्डन में देखिए काफ़ी खूबसूरत सा लाल फ्लावर खिला हुआ है। और ये फ्लावर बंच में दिखाई दे रहे हैं। इस फ्लावर को यूफोर्बिया अमीली बोलते हैं। काफ़ी हार्डी प्लांट होता है और इसमें बहुत कम केयर की ज़रूरत पड़ती है। ये एक कैक्टस वेराइटी है और काफ़ी खूबसूरत सा फूल है। ये मुझे काफ़ी पसंद है। और देखिए इसमें फ्लावरिंग कितनी अच्छी हो रही है और काफ़ी खूबसूरत सा है। थैंक यू।